अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करेंगे टॉपिक कार्डिक साइकिल। कार्डिक साइकिल आपका एक ऐसा टॉपिक है कि अगर आपको इसका कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है तो आपके लिए जो नेक्स्ट टॉपिक है जो कि हार्ट साउंड है उसको लिखना बहुत आसान हो जाता है। तो बेसिकली जिन लोगों को कार्डिक साइकिल का कंसेप्ट आ जाता है उनको हार्ट साउंड का कंसेप्ट आ जाता है। हम इसी टॉपिक में से दो टॉपिक जो है वो कवर करेंगे, यानी कि कार्डिक साइकिल के साथ साथ आज हम हार्ट साउंड के टॉपिक को भी कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कार्डिक साइकिल होता क्या है। ये इट इज़ अ सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स डैट अकर इन द हार्ट ड्यूरिंग वन हार्ट बीट, यानी कि जब दिल एक दफ़ा धड़कता है तो उसके एक दफ़ा धड़कने की वजह से हार्ट के अंदर जो भी चीज़ें चेंज होती हैं, जो इवेंट्स होते हैं, उसकी तरतीब को हम कार्डिक साइकिल कहते हैं। अब एक हार्ट बीट क्या होती है? एक हार्ट बीट का मतलब होता है दिल का एक दफ़ा कॉन्ट्रैक्ट करना और एक दफ़ा रिलैक्स करना। इससे एक हार्ट बीट जनरेट होती है। फिर दिल कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स करता है, दूसरी हार्ट बीट जनरेट होती है। फिर कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स से तीसरी हार्ट बीट जनरेट होती है। तो इसका मतलब है कि एक हार्ट बीट के अंदर क्या क्या हमारे पास होता है? एक हार्ट बीट के अंदर हमारे पास सिस्टोल भी होता है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन होती है, और हमारे पास डायास्टोल भी होता है जिसको हम रिलैक्सेशन कहते हैं। और एक हार्ट बीट के अंदर सिस्टोल और डायास्टोल होने के साथ साथ और बहुत सारे इवेंट्स होते हैं जिसकी वजह से सिस्टोल और डायास्टोल होना मुमकिन होता है। उन इवेंट्स को हम कहते हैं कार्डिक साइकिल। तो आपने डेफिनेशन को बहुत अच्छे से याद करना है। यहाँ पे आपने 1 मिनट नहीं लिखना, आपने लिखना है कि एक हार्ट बीट के दौरान हार्ट के अंदर जो जो तब्दीलियाँ होती हैं उसको आप कार्डिक साइकिल कहते हैं। 1 मिनट में हमारा हार्ट जो है वो 72 दफ़ा बीट करता है। सो इसका मतलब है कि 1 मिनट में कार्डिक साइकिल कितनी दफ़ा रिपीट होता है? क्योंकि कार्डिक साइकिल हर हार्ट बीट में रिपीट होता है, तो 1 मिनट में हमारे पास 72 से 75 टाइम्स कार्डिक साइकिल रिपीट होता है। सो इट इज़ द पीरियड फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ वन हार्ट बीट टू द बिगिनिंग ऑफ द नेक्स्ट हार्ट बीट। सेकेंड डेफिनेशन हम ये भी लिख सकते हैं कि एक हार्ट बीट के शुरू होने और एक हार्ट बीट के शुरू होने और नेक्स्ट हार्ट बीट के शुरू होने के दरमियान का जो पीरियड होता है उसको हम कहते हैं कार्डिक साइकिल। ईच साइकिल इज इनिशिएटेड बाय द जनरेशन ऑफ एक्शन पोटेंशियल इन द SA नोड। हर साइकिल या हर कार्डिक साइकिल या हर हार्ट बीट जो है वो उस वक्त शुरू होती है जब हमारे पास SA नोड के ऊपर एक्शन पोटेंशियल आता है। ये मैं ऑलरेडी आपको लास्ट लेक्चर में बता चुकी हूँ कि ये क्या होता है कि हमारा जो हार्ट है उसमें जो राइट एट्रिया होता है उसके ऊपर एक पेस मेकर होता है जिसको हम कहते हैं प्राइमरी पेस मेकर या हार्ट का पेस मेकर, या जिसको आप SA नोड या साइनो एट्रियल नोड भी कहते हैं। जब भी कोई मैसेज आता है ब्रेन से तो सबसे पहले हमारे पास किसके पास आता है? SA नोड के पास आता है। SA नोड फिर उसको AV नोड और AV नोड से उसको बंडल ऑफ हीज और उसके बाद परकिंजी फाइबर्स के अंदर ट्रांसफर करता है। इस तरह से पूरे हार्ट के अंदर जो मैसेज है वो ट्रांसफर हो जाता है। सो हमारे पास जो मैसेज आता है उसको हम इम्पल्स भी कह सकते हैं या उसको हम एक्शन पोटेंशियल भी कहते हैं। जब तक हमारे पास ब्रेन की तरफ से कोई मैसेज नहीं आएगा, कोई एक्शन पोटेंशियल नहीं आएगा, हमारा हार्ट जो है वो बीट नहीं करता, और जब तक हार्ट बीट नहीं करेगा कार्डिक साइकिल जो है वो शुरू नहीं होता। ड्यूरिंग सिस्टोल क्या होता है? कार्डिक मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। आपको सबको पता है, हमने ऊपर लिखा भी है कि जब सिस्टोल होता है तो कॉन्ट्रैक्शन होती है, और जब कॉन्ट्रैक्शन होती है तो क्योंकि हार्ट सिकुड़ जाता है, जब हार्ट सिकुड़ता है तो उसके जो दरवाजे हैं वो खुल जाते हैं क्योंकि ब्लड के ऊपर प्रेशर अप्लाई होता है। इसको मैं आपको दोबारा से इस तरह से बताती हूँ कि सपोज करें ये हमारे पास हार्ट है, इसके अंदर ब्लड फिल हुआ हुआ है, ठीक है। जब हम इसको कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास क्या होगा कि ब्लड के ऊपर प्रेशर अप्लाई होगा, क्योंकि अब अंदर ब्लड के पास जगह क्या हो गई है? कम हो गई है। ब्लड के ऊपर प्रेशर अप्लाई होता है, ब्लड क्या करता है? वहाँ से दरवाज़ों की तरफ भागता है, यानी कि वॉल्स की तरफ भागता है। जो दिल के वॉल होते हैं वो वॉल खुलते हैं और ब्लड क्या करता है? दिल को छोड़ के बॉडी की तरफ मूव करता है। हमेशा बॉडी को ब्लड कब मिलता है? जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है या ड्यूरिंग सिस्टोल। क्यों? क्योंकि कार्डिक मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ब्लड जो है वो हार्ट को छोड़ देता है। जब हार्ट रिलैक्स करता है तो सरफेस एरिया जो है वो हार्ट के पास ज़्यादा हो जाता है, लिहाजा ब्लड जो है वो वेन्स और आर्टरीज में से कहाँ मूव करता है? हमारे हार्ट के अंदर मूव करता है, और वॉल क्या हो जाते हैं? क्लोज हो जाते हैं। ड्यूरिंग डायास्टोल कार्डिक मसल्स जो हैं वो रिलैक्स करते हैं और ब्लड जो है वो हार्ट के अंदर फिल हो जाता है।
कार्डिक साइकिल वाज डिस्क्राइब बाय द विगर। आपने साइंटिस्ट का नाम याद रखना है। विगर नामी एक साइंटिस्ट था और उसने कहा जी कार्डिक साइकिल हम उसे कहते हैं कि एक हार्ट बीट के दौरान हार्ट के अंदर जो जो तब्दीलियां होती हैं उनको तरतीब से याद करना इस कॉल्ड कार्डिक साइकिल। और कार्डिक साइकिल को कंप्लीट होने में 0.8 सेकेंड्स लगते हैं। अब क्योंकि हमारे पास 1 मिनट में 60 सेकेंड्स होते हैं और 1 मिनट में 72 से 75 टाइम बीट्स होती हैं, तो अगर 72 या 75 को आप 60 पे डिवाइड करेंगे तो आपके पास ऑप्शन आएगा 0.8 सेकेंड, यानी कि 0.8 सेकेंड के अंदर अंदर हमारा ये साइकिल जो है वो कंप्लीट होता है। अब हमने देखना ये है कि इन 0.8 सेकेंड के अंदर क्या क्या तब्दीलियां हार्ट के अंदर होती हैं, ये समझना बहुत ज़रूरी है और बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत आसान सा कंसेप्ट है। अब हम बात करते हैं स्टेजेस ऑफ कार्डिक साइकिल। पहली चीज़ आपने हमेशा इसको तरतीब से याद करना है। अगर आप तरतीब से याद नहीं करेंगे तो आपका कार्डिक साइकिल का टॉपिक जो है वो कभी भी करेक्ट नहीं होगा, आपका कोई भी एक्सटर्नल होगा उसको क्रॉस कर देगा। सो कार्डिक साइकिल के अंदर हमारे पास क्योंकि एट्रिया होते हैं और वेंट्रिकल्स होते हैं, हमारे पास हार्ट में यही दो चीज़ें होती हैं। सो एट्रिया सिस्टोल करते हैं, यानी जब भी कार्डिक साइकिल एक हार्ट बीट कैसे जनरेट होती है, हमने पढ़ा था हार्ट के अंदर दो तरह के सिंसाइटम्स होती हैं। दोनों एट्रिया एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और दोनों वेंट्रिकल्स एक साथ रिलैक्स होते हैं, या दोनों वेंट्रिकल्स एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वेंट्रिकल्स रिलैक्स होते हैं। दोनों एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, दोनों वेंट्रिकल्स रिलैक्स होते हैं। दोनों वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो दोनों एट्रिया रिलैक्स होते हैं। तो दोनों एट्रिया एक साथ काम कर रहे हैं और दोनों वेंट्रिकल्स एक साथ काम कर रहे हैं, तो इसलिए हम कहते हैं हार्ट के अंदर दो तरह के सिंसाइटम्स होती हैं। अब एक हार्ट बीट में एट्रिया भी सिस्टोल करता है और एट्रिया डायास्टोल भी करता है, यानी कि एट्रिया सुकड़ते हैं और एट्रिया रिलैक्स होते हैं। इसी तरह से वेंट्रिकल सुकड़ते हैं और वेंट्रिकल्स रिलैक्स होते हैं। तो ये 4 इवेंट्स होते हैं, तो हमारे पास एक कार्डिक साइकिल जो है वो कंप्लीट होता है। अब एट्रिया सिस्टोल में क्या है? एट्रिया सिस्टोल में ये है, अगर मैं आपको यहाँ पे एक अगेन हार्ट का स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाऊं तो हमारे पास इस तरह से हार्ट था, यहाँ पे हमारे पास वॉल थे, यहाँ पे हमारे पास वॉल थे, यहाँ पे हमारे पास वॉल था और यहाँ पे हमारे पास वॉल था। ठीक हो गया। अब सबसे पहले क्या होगा कि ये वाले जो हमारे पास एट्रिया हैं ये क्या करेंगे? कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो जो यहाँ पे मौजूद ब्लड होगा उसके ऊपर प्रेशर अप्लाई होगा। जब प्रेशर अप्लाई होगा तो ब्लड के पास रास्ता तंग हो जाएगा। ब्लड अपनी जान बचाने के लिए दरवाज़ों की तरफ भागेगा। जब ब्लड दरवाज़ों की तरफ भागेगा तो ये दरवाज़ा खुलेगा और ब्लड जो है वो एट्रिया से कहाँ आ जाएगा? वेंट्रिकल्स के अंदर आ जाएगा। ठीक है। सो एट्रिया सिस्टोल में क्या हुआ? एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हुए और दरवाजे खुलने की वजह से ब्लड जो है वो वेंट्रिकल के अंदर चला गया। अब क्या होगा? जैसे ही ब्लड ने एट्रिया को छोड़ा, एट्रिया क्या करेंगे? एट्रिया जो है वो अपने आप को रिलैक्स कर देंगे। क्यों? क्योंकि अब ब्लड से जान छूट गई, लिहाजा एट्रिया क्या करेंगे? रिलैक्स हो जाएंगे। और जब एट्रिया रिलैक्स होंगे तो फिर उनके अंदर दोबारा से ब्लड फिल होता है, वो आगे जाके हम पढ़ेंगे। ठीक है। देन आता है कि जब एट्रिया ने ब्लड को वेंट्रिकल्स के अंदर फेंक दिया है और वेंट्रिकल के अंदर ब्लड को फेंकने के बाद एट्रिया क्या हो गए हैं? रिलैक्स हो गए हैं। अब ब्लड जो है वो वेंट्रिकल्स के अंदर है। वेंट्रिकल के अंदर ब्लड का कोई काम नहीं होता, ब्लड को हमने बॉडी की तरफ फेंकना होता है। तो वेंट्रिकल्स को क्या करना पड़ेगा? ब्लड को बॉडी की तरफ फेंकने के लिए वेंट्रिकल्स को सुकड़ना पड़ेगा। ठीक है। पहले एट्रिया सुकड़े थे, ब्लड को उन्होंने वेंट्रिकल्स में फेंक दिया था और उसके बाद एट्रिया क्या हो गए थे? रिलैक्स हो गए थे। अब क्या होगा? वेंट्रिकल्स सुकड़ेंगे। अब जब वेंट्रिकल्स सुकड़ेंगे तो इसमें 3 तरह के इवेंट्स आते हैं। ठीक है। वेंट्रिकल सुकड़ेंगे तो सबसे पहले हमारे पास क्या होगा? वेंट्रिकल के सुकड़ने को हम 3 स्टेप्स में डिफाइन करते हैं। सबसे पहले वेंट्रिकल के सुकड़ने में स्टेप आता है डैट इज कॉल्ड आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। सेकंड आता है रैपिड इजेक्शन और थर्ड आता है स्लो इजेक्शन। तरतीब आपने सेम रखनी है। कैसे? वेंट्रिकल जब सुकड़ना शुरू करते हैं क्योंकि ये बड़ा एरिया होता है, तो सबसे पहले वेंट्रिकल्स के जो मसल्स होते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता अंदर की तरफ मूव करते हैं ताकि क्या कर सकें? सरफेस एरिया को कम कर सकें। दिस स्टेप इज कॉल्ड आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। आइसो का मतलब होता है सेम, वॉल्यूमेट्रिक का मतलब होता है ब्लड का वॉल्यूम। अभी क्योंकि हार्ट के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हुए हैं, लिहाजा ब्लड के वॉल्यूम पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ना तो ब्लड वॉल्यूम कम होगा ना ही ज़्यादा होगा। इस स्टेप को हम कहते हैं आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है। यानी कि वेंट्रिकल्स के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो गए हैं लेकिन वॉल्यूम ऑफ द वेंट्रिकल्स रिमेन सेम। उसके बाद ये कुछ सेकंड्स का जो है वो स्टेप होता है। उसके बाद जब
वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है उसमें जो ब्लड है, अब वेंट्रिकल्स पहले इतने कॉन्ट्रैक्ट हुए थे, अब बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट हो गए हैं। जब बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट हो गए हैं तो अंदर जो ब्लड है उसके ऊपर प्रेशर अप्लाई हुआ है। जब ब्लड के ऊपर प्रेशर अप्लाई होता हुआ है तो आपने ऊपर भी पढ़ा था, जब प्रेशर अप्लाई होता है तो ब्लड दरवाज़ों की तरफ भागता है और वहाँ से जान बचाने की कोशिश करता है। यहाँ पे हमारे पास आर्टरीज वगैरह आ जाती हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जैसे ही वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू होंगे ब्लड के ऊपर प्रेशर अप्लाई होगा और ब्लड इस दरवाजे की तरफ भागेंगे। जब वो इस दरवाजे की तरफ भागेंगे तो ये दरवाज़ा जो है वो खुलेगा और मैक्सिमम ब्लड जो है वो बॉडी से बाहर आ जाएगा। इसलिए हमने लिखा है रैपिड इजेक्शन। या आप इस तरह से समझें कि आप किसी कमरे के अंदर बंद हैं और कमरे की दीवारें जो है वो तंग होना शुरू हो गई हैं, तो लोग क्या करेंगे, लोग अपनी जान बचाने के लिए दरवाजे की तरफ भागेंगे और जब वो दरवाज़ा खुलेगा तो उस वक्त मैक्सिमम लोगों की ख्वाहिश ये होगी कि हम पहले ही धक्के में कमरे से बाहर निकल जाए। उसे हम कहेंगे रैपिड इजेक्शन। कि हमेशा जब कोई दरवाज़ा खुलता है तो मैक्सिमम लोग बाहर की तरफ मूव करते हैं। सेम हमारे पास हार्ट के अंदर है कि जैसे ही हार्ट का दरवाज़ा खुलेगा, एओर्टिक वॉल खुलेगा, मैक्सिमम ब्लड जो है वो बॉडी की तरफ मूव कर जाएगा। अब कुछ लोग ऐसे भी तो होंगे जो सुस्त होंगे या जो कमज़ोर होंगे, जो बच्चे होंगे या बूढ़े होंगे, वो पीछे रह जाएंगे। इसी तरह से हमारे पास हार्ट ब्लड में भी होता है, वो ब्लड जो दरवाजे के करीब होगा वो मैक्सिमम बाहर आ जाएगा। फिर तकरीबन 8 से 10% ब्लड ऐसा भी होगा जो पीछे की तरफ होगा, वो फिर अगले स्टेप में बाहर निकलेगा, दैट इज कॉल्ड स्लो इजेक्शन। ठीक है, अब मैं इसको आपको रीड कराती हूँ। आई होप ये वाला टॉपिक आपको समझ आ गया होगा। सो वेंट्रिकल सिस्टोल में क्या होगा, सबसे पहले हमारे पास, क्योंकि लफ्ज़ सिस्टोल है तो हमने क्या लिखना है, कॉन्ट्रैक्शन लिखना है। सबसे पहले हमारे पास होगा वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे बट द वॉल्यूम ऑफ ब्लड इन द हार्ट रिमेन सेम, लेकिन ब्लड का वॉल्यूम क्या रहेगा, सेम रहेगा। एवी वॉल बिकम क्लोज, यहाँ पे दरवाजे अभी बंद हैं, दरवाजे नहीं खुले, क्योंकि हमने कहा है कि अगर दरवाजे खुल गए फिर तो अंदर वॉल्यूम चेंज हो जाएगा क्योंकि ब्लड बाहर निकल जाएगा। हमने इस स्टेप में कहा है कि वॉल्यूम क्या रहता है, आइसो रहता है, यानी कि सेम रहता है। तो इस केस में जो हमारे पास दरवाजे हैं वो क्या रहते हैं, क्लोज रहते हैं। ताकि क्यों क्लोज रहते हैं, ताकि ना तो यहाँ से ब्लड पीछे की तरफ मूव करे, ना ही यहाँ से ब्लड आगे की तरफ मूव करे, और ब्लड का वॉल्यूम क्या रहे, सेम रहे। तो बल्कि इसको आप ऐसे समझें कि जब आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होती है, ठीक है, तो ब्लड, क्योंकि मसल्स हमारे कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू होते हैं, मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू होते हैं, तो ये दरवाज़ा तो पहले से ही बंद था, पहले ब्लड यहाँ से यहाँ आया था ना, ब्लड यहाँ से यहाँ आया था। अब जब मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू होंगे तो ये दरवाज़ा खुला हुआ था, अब ब्लड कहेगा ये दरवाज़ा तो नहीं खुल रहा, लिहाजा मैं क्या करूं, मैं वापस एट्रिया की तरफ चला जाऊं, क्योंकि वेंट्रिकल्स तो मुझ पे सख्ती कर रहे हैं। लिहाजा जब ब्लड वापस जाने की कोशिश करता है तो एट्रिया बहुत चालाक होते हैं, वो क्या करते हैं, अपना दरवाज़ा ज़ोर से बंद कर लेते हैं। जब दरवाज़ा बंद होता है, याद रखिएगा, तब वॉइस क्रिएट होती है। तो पहली वॉइस कब क्रिएट होती है, पहली वॉइस उस वक्त पैदा होती है जब एवी वॉल, ये जो आपके एवी वॉल कह दें या आप इनको बाइकस्पिड वॉल कह दें, जब एवी वॉल क्लोज होते हैं तो पहली वॉइस जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो यहाँ पे हमने कार्डिक साइकिल भी पढ़ लिया और ये भी पढ़ लिया कि पहली हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है। ओके हो गया। यानी कि हमने क्या पढ़ा जी, सबसे पहले एट्रिया हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। एट्रिया जब हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ये दरवाज़ा, ब्लड पे प्रेशर अप्लाई होता है, ये दरवाज़ा खुलता है और ब्लड यहाँ आ जाता है। हमेशा दरवाजे की ओपनिंग से जो है वो आवाज़ पैदा नहीं होती, लिहाजा हमें इस स्टेप पे कोई आवाज़ पैदा नहीं हुई, हार्ट साउंड पैदा नहीं हुई। अब क्या हुआ, वेंट्रिकल्स जो थे उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू किया। वेंट्रिकल्स ने कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू किया तो ये वाला दरवाज़ा तो ऑलरेडी बंद था, लेकिन ये दरवाज़ा खुला हुआ था क्योंकि यहाँ से ब्लड नीचे आया था। अब जैसे ही वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करते हैं, एट्रिया चालाकी क्या करते हैं, अपने दरवाजे को बंद करते हैं और इतनी ज़ोर से बंद करते हैं कि हमें पहली हार्ट साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती है। यही वजह है कि सारा का सारा ब्लड यहीं पर रहता है और ब्लड का वॉल्यूम क्या रहता है, सेम रहता है। उसके बाद आता है कि जैसे ही दरवाज़ा खुलता है तो मैक्सिमम ब्लड क्या करता है, बॉडी से बाहर की तरफ अपने आप को मूव करवाता है। दिस इज कॉल्ड रैपिड इजेक्शन। मैक्सिमम ब्लड लीव्स द वेंट्रिकल्स एंड एंटर इनटू द सिस्टेमिक सर्कुलेशन, या बॉडी में एंटर होता है। उसके बाद क्या आता है, रिमेनिंग ब्लड लीव द वेंट्रिकल्स एंड एंटर इनटू द सिस्टेमिक सर्कुलेशन। जो थोड़ा बहुत ब्लड रह गया था वेंट्रिकल्स में, अब तीसरे स्टेप में वो क्या हो जाता है, बाहर आता है। तो यहाँ पे पहली हार्ट साउंड हमें किस स्टेप में सुनाई देती है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के पहले स्टेप में, दैट इज आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। अब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं, सारा का सारा ब्लड वहाँ से निकल के बॉडी में आ चुका है। उसके बाद जिस तरह से एट्रिया रिलैक्स हो गए थे ब्लड को वेंट्रिकल्स में डालने के बाद,
तो वेंट्रिकल्स भी तो रिलैक्स होंगे ना, क्योंकि उन्होंने ब्लड को बॉडी में डाल दिया है। अब जैसे ही ब्लड बॉडी में एंटर होता है, वेंट्रिकल्स कहते हैं जी जान छूटी ब्लड से, वेंट्रिकल्स अपने आप को रिलैक्स करना शुरू करते हैं। वेंट्रिकल्स जब रिलैक्स करना शुरू करते हैं तो आपने पहले पढ़ा है कि वेंट्रिकल्स के रिलैक्स करने से पहले ही एट्रिया रिलैक्स हो गए थे, क्योंकि पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हुए थे, कॉन्ट्रैक्ट होने से ब्लड यहाँ आ गया था, फिर एट्रिया रिलैक्स हो गए थे। अब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट हो गए हैं, अब वेंट्रिकल्स ने क्या करना है, रिलैक्स होना है। रिलैक्स इसलिए होना है क्योंकि एट्रिया के पास जो ब्लड रिलैक्स होने की सूरत में जो ब्लड आया हुआ है, एट्रिया ने वो ब्लड वापस कहाँ डालना है, वेंट्रिकल्स में डालना है। अब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद क्या करेंगे जनाब, वेंट्रिकल्स जो हैं वो रिलैक्स करना शुरू करेंगे। सेम स्टेप आपके पास होंगे, आपने बस ऐड क्या करना है, क्योंकि हम डायस्टोल रिलैक्सेशन पढ़ रहे हैं तो आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन की जगह आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, रैपिड इजेक्शन की जगह रिलैक्सेशन में हमेशा क्या होती है, जब आप रिलैक्स होते हैं तो ब्लड फील होता है, तो रैपिड फिलिंग, और उसके बाद स्टेप में आएगा आपके पास स्लो फिलिंग। सो वेंट्रिकुलर डायस्टोल में आपके पास सबसे पहले आता है आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। नाम पता है आपको कि इस केस में क्या होगा, वॉल्यूम के अंदर कोई तब्दीली नहीं होगी, बट वेंट्रिकल्स क्या करेंगे, रिलैक्स होना शुरू हो जाएंगे। सो वेंट्रिकल्स ने जब सारा का सारा ब्लड नीचे एट्रिया में डाल दिया है, तो एट्रिया ने ब्लड कहाँ लेके गए हैं, बॉडी की तरफ। अब वेंट्रिकल्स क्या करना शुरू करेंगे, रिलैक्स करना शुरू करेंगे। अभी ये दरवाज़ा खुला हुआ था क्योंकि यहाँ से ब्लड यहाँ आया था। जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स होना शुरू करते हैं तो ये जो ब्लड होता है वो देखता है कि जी पीछे तो वेंट्रिकल्स रिलैक्स हो गए हैं, जब मैं अंदर भरा हुआ था तो वेंट्रिकल्स तंग हो रहे थे और मुझे तंग करके उन्होंने वहाँ से धक्के से बाहर निकाल दिया, मैं क्यों ना वापस चला जाऊँ और खुली जगह के अंदर ज़िंदगी गुजारूँ। तो जब ब्लड यहाँ पे पहुँचता है तो वेंट्रिकल्स बहुत चालाकी करते हैं, वेंट्रिकल्स भी अपना दरवाज़ा बंद कर लेते हैं ताकि बैक फ्लो ऑफ ब्लड ना हो जाए। ठीक हो गया। और जब दरवाज़ा बंद होता है, आपको पता है हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है, तो पहली हार्ट साउंड हमें उस वक्त आई थी जब एट्रिया ने अपना दरवाज़ा बंद किया था, और वो स्टेप था आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, और पहली हार्ट साउंड आई थी। सेकंड हार्ट साउंड हमें आती है आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन के अंदर। क्यों, क्योंकि वेंट्रिकल्स रिलैक्स हुए हैं बट ब्लड का वॉल्यूम जो है हार्ट में वही रहता है जो कि ब्लड को बाहर निकालने के बाद है, बहुत थोड़ा सा ब्लड अंदर रह जाएगा। अब क्या होगा कि ब्लड वॉल्यूम के अंदर कोई तब्दीली नहीं करनी, वरना अगर ब्लड अंदर वापस आ गया फिर तो वॉल्यूम चेंज हो जाएगा। लिहाजा वॉल्यूम क्योंकि सेम रखना है तो वेंट्रिकल्स क्या करते हैं, सेमील्यूनर वॉल को या एओर्टिक वॉल को बंद करते हैं, और दरवाजे के बंद होने से हमें सेकंड हार्ट साउंड जो है वो सुनाई देती है। तो आपने दोनों इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज याद रखने हैं। पहली हार्ट साउंड हमें वेंट्रिकल सिस्टोल के पहले स्टेप में आती है, और दूसरी हार्ट साउंड हमें वेंट्रिकल सिस्टोल के डायस्टोल के पहले स्टेप में आती है। अब क्या होगा, अब जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स होना शुरू होंगे आहिस्ता आहिस्ता, तो हमारे पास ये वाला दरवाज़ा दोबारा खुलेगा, क्योंकि रिलैक्स होने से ब्लड क्या करता है, फिल होता है। आप इसकी जगह भी इस हार्ट पे आ जाएं कि अब वेंट्रिकल्स क्या कर रहे हैं, जब रिलैक्स होंगे तो एट्रिया दोबारा क्या करेंगे, वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड फिल करेंगे और इस दरवाजे को खोलेंगे। अब दरवाजे के खुलने से जो साउंड प्रोड्यूस होती है ना, वो बहुत स्लो होती है। ठीक है। अब क्या होगा कि जब दरवाज़ा वेंट्रिकल्स रिलैक्स होना शुरू होंगे तो एट्रिया अपना ब्लड जो है वो वेंट्रिकल्स के अंदर डालेंगे, और जब दरवाज़ा खुलेगा मैक्सिमम ब्लड की ख्वाहिश होगी कि मैं वेंट्रिकल्स में आ जाऊं। दैट इज़ कॉल्ड रैपिड फिलिंग, कि मैक्सिमम ब्लड जो है वो एट्रिया को छोड़ता है और वेंट्रिकल्स के अंदर दाखिल होता है। इसकी वजह से थर्ड हार्ट साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती है। नॉर्मली क्या होता है, हार्ट साउंड जो है वो हम कहते हैं जी दो तरह की होती है, धक धक या जिसको आप लब डब भी कहते हैं, बट टोटल हार्ट साउंड 4 तरह की होती हैं। उनमें से थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड ऐसी होती है जो कि हम आम कान से या स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते, क्योंकि वो बहुत स्लो होती हैं। वो बहुत स्लो इसलिए होती हैं क्योंकि वो दरवाज़ों के खुलने से पैदा होती हैं। उनको सुनने के लिए हमें ख़ास किस्म के इंस्ट्रूमेंट चाहिए होते हैं, जिनको हम माइक्रोफोन्स या माइक्रोफोन्स कहते हैं, या उनके लिए हम एक ख़ास किस्म का एक मुझे इस टाइम नाम याद नहीं आ रहा, उसका नाम था जी, सॉरी मुझे इस टाइम नाम याद नहीं आ रहा। वो एक किस्म की मशीन होती है, कार्डियोग्राफ के नाम से आई थिंक कोई मशीन होती है, वो यूज़ करते हैं, जिससे हमें फोर्थ हार्ट साउंड जो है वो भी सुनाई देती है। सो पहली 2 साउंड जो है वो क्योंकि दरवाजे के बंद होने से आती हैं तो वो लाउड होती हैं और उसको हम सुन सकते हैं आम कान से भी और स्टेथोस्कोप से भी। तीसरी साउंड उससे भी स्लो होती है, उसके लिए हमें माइक्रोफोन यूज़ करना पड़ता है। और फोर्थ हार्ट साउंड उससे भी स्लो होती है, उसको सुनने के लिए हमें कार्डियोफोनोग्राम यूज़ करना पड़ता है। वो ये एक आला है जिससे हम बहुत हल्की आवाज़ भी सुन सकते हैं। तो तीसरी हार्ट साउंड हमें कब पैदा हो रही है, जब हमारे पास रैपिड फिलिंग हो रही है, क्योंकि अब एट्रिया का दरवाज़ा खुला है और
ब्लड जो है वो यहाँ पे आ रहा है, तो लिहाजा हमें तीसरी हार्ट साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती है। फोर्थ हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है कि जो रिमेनिंग ब्लड एट्रिया में बचा हुआ था वो जब वेंट्रिकल्स में आता है तो भी वो धक्के से आता है, उसकी वजह से हमें एक हल्की सी आवाज़ पैदा होती है जिसको हम कहते हैं फोर्थ हार्ट साउंड। तो ये टोटल आपके पास ये इवेंट्स हैं जो कि आपने तरतीब से बताने हैं। पहले एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करना है, फिर एट्रिया रिलैक्स होंगे, फिर वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे, तो ये 3 स्टेप्स होंगे। इसमें से यहाँ पे पहली हार्ट साउंड आती है, उसके बाद जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स होंगे तो ये 3 स्टेप्स आएंगे। यहाँ पे सेकंड हार्ट साउंड आती है, यहाँ पे थर्ड हार्ट साउंड आती है और यहाँ पे आपके पास फोर्थ हार्ट साउंड आती है। तो यहाँ पे आपका कार्डिक साइकिल का टॉपिक जो है वो तो होता है ख़त्म। बट अगर आपके पास क्वेश्चन आ जाए कि राइट अ नोट ऑन द हार्ट साउंड्स, तो भी आप ये लिख सकते हैं। यहाँ पे आप गौर करें तो आपने हार्ट साउंड्स के बारे में बताया है कि यहाँ पे हार्ट साउंड आती है, यहाँ पे आती है, यहाँ पे आती है और यहाँ पे आती है। बट आपने पेपर में लिखना कैसे, उसको मैंने शॉर्ट किया है, वो ज़रा देख लेते हैं। सो ये है हमारे पास टॉपिक हार्ट साउंड का। हार्ट साउंड्स आर हेयर्ड विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप, ये आप सबको पता है। स्टेथोस्कोप किसने डिस्कवर की थी? लैनिक ने डिस्कवर की थी, इसलिए इसके नाम से मार्केट में स्टेथोस्कोप अवेलेबल होती हैं। टोटल कितनी हार्ट साउंड होती हैं? 4 हार्ट साउंड होती हैं, जिसमें से 2 जो हैं वो स्टेथोस्कोप के ज़रिए से ऑडिबल यानी कि सुनाई जा सकती हैं, जबकि थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड जो हैं वो बहुत लाइट होती हैं। उनको सुनने के लिए हमें माइक्रोफोन या फोनोकार्डियोग्राम चाहिए होता है, बट ये आपकी बुक के अंदर मेंशन नहीं है। टू हेयर फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड हार्ट साउंड माइक्रोफोन्स इज यूज। टू हेयर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड भी अगर आपने सुननी है तो आपको फोनोकार्डियोग्राम जो है वो इस्तेमाल करना पड़ता है। हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस ड्यू टू क्लियर ऑफ द वॉल्स, हार्ट साउंड जो हैं वो उस वक्त पैदा होती हैं जब वॉल बंद होते हैं, स्पेशली वो साउंड जो ऊंची होती हैं, लेकिन दरवाज़ों के खुलने से भी आवाज़ पैदा होती हैं, या वो बहुत लाइट आवाज़ होती है जिसको हम थर्ड या फोर्थ हार्ट साउंड्स कहते हैं। ओपनिंग ऑफ द वॉल इज साउंडलेस, बगैर आवाज़ के दरवाजे जो हैं वो खुलते हैं। ये देखिएगा, ये सिस्टोल है, ये डायास्टोल है। जब हमारे पास वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू हुआ था तो पहले स्टेप में हमारे पास, जिसको हमने आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन कहा था, पहली हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुई थी, इसलिए हमने सिस्टोल के बिल्कुल स्टार्ट में लिखा है कि यहाँ पे हमें पहली हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। उसके बाद पूरे सिस्टोल में जब दिल कॉन्ट्रैक्ट करता है कोई और आवाज़ पैदा नहीं होती, बाकी 3 हार्ट साउंड्स हमें सुनाई देती हैं डायास्टोल में। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट आपका एक डायग्राम के हवाले से है कि सेकंड, थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड हमें कब सुनाई देती है? डायास्टोल में। डायास्टोल या वेंट्रिकुलर डायास्टोल के 3 स्टेप थे। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन जो बिल्कुल डायास्टोल के स्टार्ट में होता है, वहाँ पे आपको सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देती है। फिर आपके पास रैपिड फिलिंग होती है, वहाँ पे आपको थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देती है। और जब डायास्टोल एंड होता है तो उसको हम कहते हैं स्लो फिलिंग, उस पर आपको फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई देती है। और स्टेजेस ऑफ कार्डिक साइकिल आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने पीछे लिखा है इसको एक्सटेंड करने के लिए। अब आ जाते हैं मरमर्स क्या होते हैं कि अगर हमारे पास हार्ट साउंड एबनॉर्मल आ रही हो तो इसको मरमर कहते हैं। यानी कि एक तो होता है कि आपकी हार्ट साउंड 1 मिनट में 20 दफ़ा आ रही है, 75 टाइम्स आ रही है, 72 टाइम्स आ रही है, तो वो नॉर्मल है। और इसकी रेंज जो होती है वो 60 से 100 बीट्स पर मिनट होती है। अगर आपकी 60 जो है वो हार्ट साउंड आ रही है कम अज़ कम तो आप ओके हैं, या मैक्सिमम अगर आपकी 100 बीट्स आ रही हैं 1 मिनट में तो भी आप ओके हैं। बट अगर आपकी हार्ट साउंड 60 से कम आ रही हैं तो उसके लिए हम एक टर्म यूज़ करते हैं, उसको हम कहते हैं ब्रेडिकार्डिया। कि अगर हार्ट रेट जो है वो कम आ रहा है 60 से, दैट इज़ कॉल्ड ब्रेडिकार्डिया। और अगर हार्ट रेट आपका 100 से ज़्यादा आ रहा है 1 मिनट में तो उसके लिए हम एक टर्म यूज़ करते हैं टैकीकार्डिया। और ये दोनों बीमारियां होती हैं, इसको हम कहते हैं मरमर्स। आई होप लेक्चर आपको पसंद आया होगा। आज के लेक्चर में हमने 2 टॉपिक कवर किए हैं। इससे रिलेटेड अगर कोई भी इशू है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।